बच्चों के लिए एक छोटी सी कहानी। शीर्षक छोटा सा चिड़िया का घोंसला। एक छोटी सी चिड़िया थी जिसका नाम चंचल था। वह अपने घोंसले में रहती थी जो एक पेड़ की टहनी पर बना था। एक दिन तेज हवा आई और चंचल का घोंसला गिर गया। चंचल बहुत उदास हो गई, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने अपने दोस्तों की मदद से एक नया घोंसला बनाया। अब चंचल का नया घोंसला और भी सुंदर था। चंचल ने सीखा कि मुश्किल समय में हार नहीं माननी चाहिए और दोस्तों की मदद से सब कुछ संभव है। सीख: हार नहीं माननी चाहिए और दोस्तों की मदद से सब कुछ संभव है।